जो अपना नया मॉडल है जो 0 से 80 mm तक आपको मिलता है। इसके अंदर आपको 17 ब्लेड मिलते हैं, 2 HP का मोटर मिलता है विद गियर। ये 15 से लेकर के 80 तक डबल कट होने वाली है पूरी मशीन, फुल फ्रेमिंग के साथ होती है। इसको आप छोटा एनाकोंडा बोल सकते हैं। मैं इसमें आपको पहले कॉपर के बारीक माल निकाल के दिखाऊंगा, उसके बाद में मैं आपको इस तरह के मोटे माल निकाल के आपको सारे दिखाने वाला हूं इस मशीन के अंदर। कॉपर का माल, एल्युमिनियम 8 mm, 12 mm, 25 mm, 40 mm, 65 mm,